बेबी की हार्ट बीट देखना, सुनना और समझना सब कुछ बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये दिल की धड़कन जो कि अल्ट्रासाउंड पर 5वें या 6ठे हफ्ते पर नज़र आना शुरू हो जाती है और फिर ये हार्ट सारी ज़िंदगी धड़कता रहता है, बग़ैर किसी रेस्ट के और बग़ैर किसी वक्फ़े के। ऐसा अहम और स्ट्रॉन्ग पंपिंग ऑर्गन, इसकी बनावट को देखना और हार्ट रेट दोनों को जज करने के लिए अल्ट्रासाउंड एक बहुत अहम किरदार अदा करता है। अगर बनावट में कोई कमी या नुक्स नज़र आ रहा हो तो ऐसे बच्चों को फीटल ईको एडवाइस कर दिया जाता है, ताकि मज़ीद तफसील से इसको चेक किया जा सके। अगर मसला काबिल इलाज हो तो फॉलो अप एडवाइस किया जाता है और बच्चे की पैदाइश के बाद इसको ट्रीट किया जाता है। और अगर प्रॉब्लम मेजर हो जो कि बच्चे की लाइफ के साथ कंपैटिबल ना हो तो इस प्रेगनेंसी को मेडिकल टर्मिनेशन एडवाइस कर दी जाती है। एक बच्चे का नॉर्मल फीटल हार्ट रेट 110 से 160 बीट्स पर मिनट होता है, यानी बेबी का दिल हर मिनट में 110 से 160 दफ़ा ज़रूर धड़कना चाहिए। बच्चे का ये हार्ट रेट बच्चे की एक्टिविटी के लिहाज से कम या ज़्यादा हो सकता है, लेकिन 110 बीट्स पर मिनट से कम बच्चे का हार्ट रेट ब्रेडिकार्डिया और 160 बीट्स पर मिनट से ज़्यादा फीटल हार्ट रेट टैकीकार्डिया कहलाता है। और दोनों सूरतों में पेशेंट को फौरी तौर पे अपनी गायनेकोलॉजिस्ट से रुजू करना चाहिए, ताकि वो इस मसले के कॉज को जांच सकें और आपको बरवक्त बेहतरीन ट्रीटमेंट प्रोवाइड कर सकें। बच्चे का हार्ट रेट आपकी गायनेकोलॉजिस्ट के पास मौजूद फीटल डॉपलर अपरेटस या अल्ट्रासाउंड की मशीन या CTG के ज़रिए चेक किया जा सकता है। चलें अब एक खूबसूरत सी फीटल हार्ट सुनते हैं। फीटल हार्ट रेट की कमी या ज़्यादती का बच्चे के गर्ल या बॉय होने से कोई लिंक नहीं होता, क्योंकि ये बच्चे के दिल की धड़कन है और इसका बेबी के जेनिटेलिया से कोई ताल्लुक़ नहीं। मज़ीद मुफीद मालूमात के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब टू अल्ट्रासाउंड डॉक्टर समरा के साथ।